किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को हिमालय जैसी भूल बताई, अपनी हिमालय जैसी भूल बताई थी? तो ये कब हुआ था? चौड़ी चौड़ा के बाद। कब हुआ था? चौड़ी चौड़ा के बाद। और असहयोग आंदोलन नॉन कॉरपोरेशन कब स्टार्ट हुआ था? तो ये हुआ था सितंबर 5, 1920। सितंबर 5, 1920। और इसको हटाया कब गया था? तो ये हुआ था चौड़ी चौड़ा के बाद। इसका विड्रॉल हो गया था, इसको ख़त्म कर दिया गया था। तो चौड़ी चौड़ा कब हुआ था? तो चौड़ी चौड़ा हुआ था 4 फरवरी 1920 1922 में। कब हुआ था? 4 फरवरी 1922 में। चौड़ी चौड़ा कब हुआ था? 4 फरवरी 1922। ऐसे याद रखेंगे, 4 फरवरी 1922। और नॉन कॉरपोरेशन कब हुआ था? तो 5 सितंबर 1920। आगे है, चौड़ी चौड़ा की घटना के समय गांधी जी कहाँ थे? तो गांधी जी कहाँ थे? बारदोली में। गांधी जी कहाँ थे? बारदोली में थे। आगे देखेंगे, दिल्ली में 24 फरवरी 1922 को आयोजित अखिल भारतीय किसान कांग्रेस समिति की बैठक में असहयोग आंदोलन वापस लेने के लिए गांधी जी के विरुद्ध निंदा प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? तो ऑप्शन देखते हैं हम लोग। ऑप्शन ए है केटी शाह। ऑप्शन बी देखेंगे हम लोग। एक सेकेंड, स्लाइड को थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं ताकि सही से दिखे। ऑप्शन बी है विपिन चंद्र पाल। ऑप्शन सी है सुभाष चंद्र बोस। और ऑप्शन डी है डॉक्टर मुंजे। तो ये कौन थे? डॉक्टर मुंजे। कौन थे? डॉक्टर मुंजे। आगे है, असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्तुओं के जलाए जाने पर किसने महात्मा गांधी को लिखा कि यह निष्ठुर बर्बादी है? यह किसने लिखा था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने। रविन्द्रनाथ टैगोर ने। आगे है, असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उसकी परीक्षा के केवल 20 दिन ही बचे थे? तो ये कौन थे? हमारे जयप्रकाश नारायण। कौन थे? जयप्रकाश नारायण। और असहयोग आंदोलन को बिहार में कौन लीड कर रहे थे? तो ये कर रहे थे राजेंद्र प्रसाद। कौन कर रहे थे? राजेंद्र प्रसाद। आगे है, निम्न में से किसने स्वराज पार्टी निर्माण करने के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष पद से त्याग पत्र दिया? तो ये किसने दिया था? चित्तरंजन दास ने। गया का जो 1922 वाला अधिवेशन हुआ था, उसके बाद चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी का गठन किया था 1923 में। कब किया था? 1923 में। अब आगे आते हैं हम लोग, स्वराज पार्टी का गठन किसकी असफलता के बाद हुआ था? तो ये किसकी असफलता के बाद हुआ था? ऑप्शन भी देखेंगे तो हम लोग को समझ में आ जाएगा अगर स्वराज पार्टी के गठन का ईयर याद होगा। तो कब हुआ था? 1923 में। असहयोग, भारत छोड़ो आंदोलन, सिविल नाफरमानी आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन। तो भारत छोड़ो आंदोलन तो 1942 का है, स्वदेशी 1907 का है, असहयोग इससे रिलेटेबल करता है और असहयोग इसी के टाइम पीरियड के साथ था। तो स्वराज पार्टी का गठन किसकी असफलता के बाद हुआ था? असहयोग आंदोलन के बाद। आगे आते हैं हम लोग, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का प्रथम भारतीय अध्यक्ष या स्पीकर कौन था? तो ये कौन थे? विट्ठल भाई पटेल। ये कौन थे? विट्ठल भाई पटेल। आगे है, 1928 में साइमन कमीशन भारत में किस उद्देश्य से आया था? तो पहले तो देखेंगे साइमन कमीशन भारत में आया कब था। तो ये कब आया था? 3 फरवरी 1928 में। ऐसे पूरा डेट भी पूछ लेता है तो इसको याद रखेंगे, 3 फरवरी 1928 में आया था। और किसकी वजह से आया था ये? तो प्रशासनिक सुधार पर विचार करने के लिए। किसके लिए आया था? प्रशासनिक सुधार पर विचार करने के लिए। साइमन कमीशन, जिसको व्हाइटमैन कमीशन भी कहते हैं क्योंकि इसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं थे, तो इसको व्हाइटमैन कमीशन भी कहते हैं। और साइमन गो बैक का नारा जो हम लोग पढ़े हैं कि साइमन गो बैक का नारा, तो किसने दिया था? ये दिया था यूसुफ मेहर अली ने। किसने दिया था? यूसुफ मेहर अली ने दिया था साइमन गो बैक का नारा। और कब आया था साइमन कमीशन? 3 फरवरी 1928। 3 फरवरी 1928। आगे देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज की मांग की थी? औपनिवेशिक स्वराज्य की मांग की थी। तो किसने की थी? तेज बहादुर सप्रू और जयकर ने। तेज बहादुर सप्रू और जयकर ने। आगे है, मुस्लिम लीग के निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने अपना 14 सूत्रीय प्रस्ताव रखा? तो कब रखा था? 1929 में। कब रखा था? 1929 में, क्योंकि 1928 में नेहरू रिपोर्ट आया था। 1928 में नेहरू रिपोर्ट आया था जिसके रिप्लाई में मोहम्मद अली जिन्ना ने 14 सूत्रीय प्रस्ताव रखा। आगे देखेंगे हम लोग, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान निम्नलिखित में से किसने प्रस्ताव दिया कि स्वराज्य को सभी प्रकार के विदेशी नियंत्रण से मुक्त संपूर्ण स्वतंत्रता के रूप में परिभाषित किया जाए? तो किसने दिया था? ऑप्शंस पे आएंगे हम लोग। ऑप्शन ए है मजरूल हक, ऑप्शन बी है मौलाना हसरत मोहानी,
ऑप्शन सी है हकीम अजमल खां और ऑप्शन डी है अब्दुल कलाम आज़ाद। तो किसने दिया था? मौलाना हजरत ने ही इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। किसने दिया था? इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? मौलाना हजरत मोहानी ने। आगे है, निम्नलिखित में से कौन सा 1929 में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पारित संकल्प में शामिल नहीं था? तो ऑप्शन देखते हैं। भारत की विदेश नीति की घोषणा, पूर्ण स्वराज्य लक्ष्य की घोषणा, सविनय अवज्ञा आंदोलन करने की तैयारी, डी है अस्पृश्यता उन्मूलन। तो ये कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन डी, अस्पृश्यता उन्मूलन। 1929 का कांग्रेस अधिवेशन हुआ था लाहौर में, जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने, और जहाँ पे पूर्ण स्वराज की मांग रखी गई थी। आगे है, निम्नलिखित प्रांतों में किस प्रांत के सत्याग्रही की संख्या महात्मा गांधी का दांडी कूच में सर्वाधिक था? तो कहाँ का था? गुजरात का। कहाँ का था? गुजरात का। और दांडी मार्च कब से कब तक हुआ था? 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक। कहाँ से कहाँ तक? साबरमती से दांडी तक। किसके लिए हुआ था ये? नमक कानून के लिए हुआ था। और कितने दिनों तक चला था? 24 दिनों के लिए। कब तक चला था? 24 दिनों के लिए, 12 मार्च से 6 अप्रैल 1930 तक, साबरमती से दांडी तक। आगे है, शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूँ, यह कथन किससे संबंध है? यह कथन किससे संबंध है? तो यह है गांधी की दांडी मार्च से। किससे है? गांधी की दांडी मार्च से। आगे है, गांधी की दांडी मार्च के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो पहला ऑप्शन देखे हैं, ये साबरमती आश्रम से दांडी ग्राम तक का मार्च था। दूसरा है, नमक कर का विरोध करना इसका विशेष प्रयोजन था। तो ये दोनों तो सही है, इसमें असत्य पूछ रहा है। आगे है, समुद्र के किनारे पहुंचकर गांधी ने नमक बनाया था। और डी है, यह पूरी तरह से पैदल मार्च था। तो पैदल मार्च भी था, तो असत्य पूछ रहा है। तो समुद्र के किनारे पहुंचकर गांधी ने नमक बनाया था, तो यही गलत हो जाएगा। आगे है, आचार्य विनोबा भावे किस आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रथम बार गिरफ्तार हुए थे? तो ये कब हुए थे? सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान प्रथम बार आचार्य विनोबा भावे गिरफ्तार हुए थे। आगे है, गांधी जी ने जिस विदेशी पत्रकार को दांडी मार्च के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया, वो कौन था? तो वो था वेब मिलर। कौन था? वेब मिलर। आगे है, 1929 में खुदाई खिदमतगार को किसने संगठित किया? तो किसने किया था? खान अब्दुल गफार खां। ऑप्शन ए, खान अब्दुल गफार खां, जिसको सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है। और इन्हीं का था लाल कुर्ती आंदोलन और खुदाई खिदमतगार। आगे है, गढ़वाल रेजिमेंट के सैनिकों ने प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था। तो किसमें किया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन में गढ़वाल रेजिमेंट के सैनिकों ने प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था। आगे देखेंगे हम लोग, आगे के स्लाइड में आते हैं। एक सेकेंड, हाँ इसको रिमूव कर ले। आगे के स्लाइड में आते हैं हम लोग। सविनय अवज्ञा आंदोलन की असफलता के बाद गांधी जी ने महत्व दिया रचनात्मक कार्यक्रम को। किसको दिया था? रचनात्मक कार्यक्रम को। क्योंकि ऑप्शन बी देखते हैं, तो हिंसा के सीमित उपयोग को, अंग्रेजों से समझौता, अपने परिवार को। तो सही आंसर है इसका रचनात्मक कार्यक्रम को। आगे है, निम्नलिखित में से किसका स्थगन गांधी इरविन समझौते में किया जाना प्रस्तावित था? ऑप्शन देखते हैं। असहयोग आंदोलन, ऑप्शन बी खिलाफत आंदोलन, ऑप्शन सी गोलमेज सम्मेलन, ऑप्शन डी सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? इसका सही आंसर है सविनय अवज्ञा आंदोलन। गांधी इरविन पैक्ट कब हुआ था? तो 1931 में हुआ था। कब हुआ था? 1931 में। आगे है, महात्मा गांधी जब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन सभा में भाग लेने लंदन गए, तब वे कहाँ ठहरे हुए थे? तो ये है ऑप्शन ए सेंट जेम्स पैलेस में, ऑप्शन बी किंग्सले हॉल में, ऑप्शन सी इंडिया हाउस में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो ये क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? किंग्सले हॉल में। कहाँ ठहरे हुए थे ये? किंग्सले हॉल में। और भीमराव अंबेडकर ही थे जो तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लिए थे, और महात्मा गांधी सिर्फ और सिर्फ सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गए थे गांधी इरविन पैक्ट के बाद। आगे है, अगस्त 1932 के रैमजे मैकडोनल्ड के सांप्रदायिक पंचायत के दौरान पहली बार एक पृथक निर्वाचन समूह बनाया गया। किसके लिए बनाया गया था? फर्स्ट है मुसलमानों के लिए, सेकंड है भारतीय ईसाइयों के लिए, ऑप्शन सी है एंग्लो इंडियंस के लिए, और ऑप्शन डी है अछूतों के लिए। तो किसके लिए बनाया गया था? अछूतों के लिए। भीमराव अंबेडकर तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड किए थे, अछूतों के लिए है ये
क्या था ये, मैकडोनल्ड का सांप्रदायिक पंचाट के अनुसार पृथक निर्वाचन बनाया गया था। आगे है ऑल इंडिया अनटचेबिलिटी लीग, बाद में जिसका नाम बदलकर हरिजन सेवक संघ हुआ, इसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो ये है ऑप्शन ए भीमराव अंबेडकर, ऑप्शन बी है जीडी बिरला, ऑप्शन सी है ज्योतिबा फूले और ऑप्शन डी है महात्मा गांधी। तो सही आंसर क्या है? जीडी बिरला। आगे है भारत में मोहम्मद गौरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया? तो किसको किया था? ऑप्शन बी कुतुबुद्दीन ऐबक। किसको किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक को। आगे है कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी, कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी क्या थी? क्या थी? लाहौर। क्या थी? लाहौर। चंगेज खां का मूल नाम क्या था? ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है खासुल खां, ऑप्शन बी है एसुगई, ऑप्शन सी है तेमुचीन, ऑप्शन डी है ओगदी। तो क्या हो जाएगा सही आंसर? ऑप्शन सी तेमुचीन। ऑप्शन सी तेमुचीन। आगे है जब उसने राजत्व प्राप्त किया तब वह शरीयत के नियम और आदेशों से पूर्णतः स्वतंत्र था। बर्नी ने यह कथन किस सुल्तान के लिए कहा है? किस सुल्तान के लिए कहा है? तो पहला ऑप्शन है इल्तुतमिश, ऑप्शन बी बलबन, ऑप्शन सी अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन डी मोहम्मद बिन तुगलक। तो क्या है सही आंसर? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के लिए बर्नी ने कहा कि जब उसने राजत्व प्राप्त किया तब वह शरीयत के नियमों और आदेशों से पूर्णतः स्वतंत्र था। देखते हैं हम लोग। रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन के चित्तौर विजय से जोड़ा जाता है। उनके पति का क्या नाम था? तो उनके पति का क्या नाम था? राजा रतन सिंह। इस पे तो मूवी भी आई है पद्मावत, राजा रतन सिंह। आगे है वह सुल्तान जिसने भू राजस्व की दर बढ़ाकर उपज का 50% कर दिया था। तो वो किसने किया था? 50% कर दिया था। तो कौन था वो था अलाउद्दीन खिलजी। कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। आगे है निम्न में से किस सुल्तान ने बाजार सुधार लागू किए थे? तो ये किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी की बाजार सुधार बहुत ही अच्छा था उसका ये सिस्टम बाजार सुधार का, अलाउद्दीन खिलजी का। आगे है निम्नलिखित में से किस मध्यकालीन शासक ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली प्रारंभ की थी? सार्वजनिक वितरण प्रणाली, तो ये किसने की थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। किसने की थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। 1306 ईस्वी के बाद अलाउद्दीन खिलजी के समय दिल्ली के सुल्तान और मंगोलों के बीच सीमा क्या थी? ऑप्शन ए व्यास, ऑप्शन बी रावी, ऑप्शन सी सिंधु, ऑप्शन डी सतलज। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सिंधु। सिंधु थी सीमा। आगे है 165 क्वेश्चन जो कि है अलाउद्दीन खिलजी के निम्न सेनाध्यक्ष में कौन सा तुगलक वंश का प्रथम सुल्तान बना? तो कौन बना था? तो ये बना था गाजी मलिक। कौन बना था? गाजी मलिक प्रथम सुल्तान बना था अलाउद्दीन खिलजी के सेनाध्यक्ष में तुगलक वंश का। आगे है किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक देश में राज किया? तो ये क्या है? ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए खिलजी वंश, ऑप्शन बी लोधी वंश, ऑप्शन सी दास वंश, ऑप्शन डी तुगलक वंश। तो सबसे ज़्यादा लंबे समय तक शासन किया था तुगलक वंश ने और सबसे कम किया था खिलजी वंश ने। किसने किया था सबसे कम? खिलजी वंश ने। और सबसे ज़्यादा तुगलक वंश ने। आगे है दिल्ली सल्तनत का सर्वाधिक विद्वान शासक जो खगोल शास्त्र, गणित एवं आयुर्विज्ञान सहित अनेक विद्याओं में माहिर था। तो ये कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक। आगे है अमीर कोही एक नया विभाग किस सुल्तान द्वारा शुरू किया गया था? अमीर कोही किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो एमबीटी के द्वारा, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। अमीर कोही एमबीटी, ऐसे याद रखेंगे। आगे है मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली ले गया। कहाँ से ले गया था? तो दौलताबाद से दिल्ली। मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दौलताबाद से दिल्ली ले गया। आगे है इब्न बतूता भारत में किसके शासनकाल में आया था? तो इब्न बतूता किसके शासनकाल में आया था? तो इब्न बतूता आया था एमबीटी के शासनकाल में। कब आया था? मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। आगे है दिल्ली का सुल्तान जो दान दक्षिणा के बारे में काफ़ी ध्यान रखता था और इसके लिए एक विभाग भी बनवाया था, दीवान ए खैरात। वो कौन था? फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक। और फिरोज शाह तुगलक के बारे में ही बोला जाता है कि नहरों का जाल बिछवाया था फिरोज शाह तुगलक ने। आगे है हक ए सर्ब अथवा सिंचाई कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो जैसे ही नहर या सिंचाई से कुछ आए तो किस पे जाएंगे हम लोग? फिरोज शाह तुगलक पे। किस पे जाएंगे? फिरोज शाह तुगलक पे। दिल्ली के किस सुल्तान ने ब्राह्मणों पर भी जजिया लगाया? तो ये भी किसने लगवाया था? फिरोज शाह तुगलक ने। ब्राह्मणों पे भी जजिया लगवाया था फिरोज शाह तुगलक ने।
आगे है, निम्नलिखित में से, इसको रिमूव कर लेते हैं हम लोग एक बारी। हाँ, अब आगे आते हैं। निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने फलों की गुणवत्ता सुधारने के लिए उपाय किए थे? तो ये किसने किए थे? फिरोज शाह तुगलक ने। फिरोज शाह तुगलक ने। टोपरा तथा मेरठ से 2 अशोक स्तंभ लेख दिल्ली कौन लेके आया था? तो ये कौन लेके आया था? फिरोज शाह तुगलक। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि टोपरा तथा मेरठ से अशोक के 2 स्तंभ दिल्ली लेके आए थे फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक लेके आया था। राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? तो ये कौन बना था? ये बना था फिरोज शाह तुगलक। ये भी फिरोज शाह तुगलक, राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था करने वाले। तो ये पहला शासक था फिरोज शाह तुगलक। दिल्ली सल्तनत के तुगलक वंश का अंतिम शासक निम्नलिखित में से कौन सा था? तो ये था नसरुद्दीन महमूद। नसरुद्दीन महमूद था तुगलक वंश का अंतिम शासक। आगे है, इसको यहीं पे देख लेते हैं। तैमूर लंग ने किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया? तो ऑप्शन ए 1210, ऑप्शन बी 1398, ऑप्शन सी 1492, ऑप्शन डी 1526। तो कब आक्रमण किया था? ऑप्शन बी 1398। आगे है, महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में पराजित किया था? तो महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को खातौली के युद्ध में पराजित किया था। कब किया था? खातौली के युद्ध में। और खातौली का युद्ध कब हुआ था? खातौली का युद्ध हुआ था 1517 में। कब हुआ था? 1517 में। और खानवा का युद्ध कब हुआ था? तो खानवा का युद्ध हुआ था 1527 में। कब हुआ था? 1527 में। किसके किसके बीच हुआ था? राणा सांगा और बाबर के बीच में। और ये हुआ था राणा सांगा और इब्राहिम के बीच में खातौली का युद्ध। आगे है, कृष्णदेव राय के दरबार में अष्टदिग्गज कौन थे? तो ये थे 8 तेलुगु कवि। कौन थे ये? 8 तेलुगु कवि। और कृष्णदेव राय किसके समकालीन था? तो कृष्णदेव राय बाबर के समकालीन था। कृष्णदेव राय किसके समकालीन था? बाबर के। आगे है, भू राजस्व प्रशासन के क्षेत्र में शेरशाह तथा अकबर के मध्य निम्नलिखित में से कौन नियंत्रण की कड़ी था? तो कौन था ये भू राजस्व के लिए? तो टोडरमल। कौन था भू राजस्व के लिए? टोडरमल। आगे है, अकबर काल में भू राजस्व व्यवस्था की एक प्रसिद्ध नीति आईने दहसला पद्धति किसके द्वारा निर्मित की गई थी? ऑप्शन ए शाहनवाज खां, ऑप्शन बी अब्दुल रहीम खाने खाना, ऑप्शन सी टोडरमल, ऑप्शन डी मुल्ला दो प्याजा। तो इसमें कौन हो जाएगा? आईने दहसला पद्धति। तो ये है ऑप्शन सी टोडरमल। कौन है? ऑप्शन सी टोडरमल। आगे आते हैं हम लोग। अकबर ने दीन ए इलाही किस वर्ष में प्रारंभ किया? तो कब किया था? 1582। कब किया था? 1582। इबादत खाने का निर्माण किसने करवाया था? तो किसने करवाया था? अकबर ने। इबादत खाना अकबर। फतेहपुर सिकड़ी का इबादत खाना क्या था? फतेहपुर सिकड़ी का इबादत खाना वह भवन था जिसमें विभिन्न धर्मों के विद्वानों के साथ अकबर चर्चा करता था। आगे है, निम्नलिखित इमारतों में से कौन सी इमारत साने फतेहपुरी कही जाती थी? तो क्या है? जामा मस्जिद। जामा मस्जिद को साने फतेहपुरी कहा जाता था। दलित वर्गों का एक संघ किसके द्वारा स्थापित किया गया था? भीमराव अंबेडकर, जगजीवन राम, काज रोलकर, और ऑप्शन डी है ज्योतिबा फूले। तो सही हो जाएगा इसका आंसर ऑप्शन ए। दलित वर्गों का एक संघ किसके द्वारा स्थापित किया गया? भीमराव अंबेडकर के द्वारा। आगे है, 1934 में पटना में अखिल भारतीय कांग्रेस समाजवादी पार्टी का संयोजक कौन था? तो ये कौन थे? हमारे जयप्रकाश नारायण। कौन थे? जयप्रकाश नारायण। प्रांतीय सरकारों का गठन निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत किया गया था? तो किसके द्वारा किया गया था? 1935 का अधिनियम, 1935 का अधिनियम। आगे है, 1937 में प्रांतों में मंत्रिमंडल के निर्माण के ऊपर कांग्रेस का शासन कितने महीनों तक चला था? 1937 में प्रांतों में मंत्रिमंडल के निर्माण के कांग्रेस का शासन कितने महीनों तक चला था? तो ऑप्शन ए है 28 महीना, ऑप्शन बी 29 महीना, ऑप्शन सी 30 महीना, ऑप्शन डी 31 महीना। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? 28 महीना। सही आंसर है 28 महीना। अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? अकबर द्वारा बनाई गई कौन सी इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है? तो कौन सा है? पंचमहल। पंचमहल का नक्शा बौद्ध विहार की तरह है। आगे है, अकबर का मकबरा कहाँ है? ऑप्शन ए सिकंदरा, ऑप्शन बी आगरा, ऑप्शन सी औरंगाबाद, ऑप्शन डी फतेहपुर सिकड़ी। तो सही आंसर है इसका, सही आंसर हो जाएगा सिकंदरा। अकबर का मकबरा कहाँ है? सिकंदरा। आगे है, निम्न में से किस किले का निर्माण अकबर के राज्यकाल में नहीं कराया गया था? किसका निर्माण अकबर के राज्यकाल में नहीं कराया गया था? तो ऑप्शन है दिल्ली का लाल किला,
ऑप्शन बी आगरा का किला, ऑप्शन सी इलाहाबाद का किला और ऑप्शन डी लाहौर का किला। तो दिल्ली का लाल किला अकबर के टाइम पीरियड का नहीं है। अकबर के काल में महाभारत का फारसी अनुवाद किसके निर्देशन में हुआ था? तो किसके निर्देशन में हुआ था? फैजी के निर्देशन में। किसके निर्देशन में हुआ था? फैजी का। और रामायण का फारसी अनुवाद किसने किया था? तो वो किया था बदायूनी ने। किसने किया था? बदायूनी ने। जैन साधु 195 ना 196, एक क्वेश्चन छूट गया, सॉरी। सम्राट अकबर द्वारा नहीं 195 पे अभी हम लोग आए भी नहीं हैं। तो महाभारत का फारसी अनुवाद का शीर्षक क्या था? तो ये था रज्मनामा। महाभारत का फारसी अनुवाद क्या था? रज्मनामा, जो किसने किया था? फैजी ने। आगे है, सम्राट अकबर द्वारा निम्न में से किसको जड़ी कलम की उपाधि प्रदान की गई? तो किसको की गई थी? मोहम्मद हुसैन को जड़ी कलम की उपाधि प्रदान की गई थी सम्राट अकबर द्वारा। आगे आते हैं हम लोग। जैन साधु जो अकबर के दरबार में कुछ वर्षों तक रहा और जिसे जगत गुरु की उपाधि से सम्मानित किया गया, वह कौन था? तो वह था हरि विजय सूरी। वह कौन था? हरि विजय सूरी। आगे है, मुगल सम्राट अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? मुगल सम्राट अकबर के समय का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? ऑप्शन ए अबुल हसन, ऑप्शन बी दसवंत, ऑप्शन सी किशन दास, ऑप्शन डी उस्ताद मंसूर। तो ये है ऑप्शन बी दसवंत। कौन है? ऑप्शन बी दसवंत। उस्ताद मंसूर और अबुल हसन ये किसके टाइम के थे? तो उस्ताद मंसूर और अबुल हसन ये थे जहांगीर के समय के। कहाँ के थे? जहांगीर के समय के प्रसिद्ध चित्रकार थे। आगे है, अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज व्यक्ति कौन था? ऑप्शन ए रॉल्फ फिंच, ऑप्शन बी सर थॉमस रो, ऑप्शन सी जॉन हॉकिंस और ऑप्शन डी पीटर मुंडी। तो कौन था? कौन था ये? रॉल्फ फिंच था। रॉल्फ फिंच था। तो ये सर थॉमस रो और जॉन हॉकिंस ये किसके टाइम में आया था? तो ये आया था जहांगीर के टाइम में। और पीटर मुंडी आया था शाहजहां के टाइम पीरियड में। अकबर के दरबार में पहला अंग्रेज रॉल्फ फिंच, सर थॉमस रो और जॉन हॉकिंस आया था जहांगीर के टाइम में, और पीटर मुंडी आया था शाहजहां के टाइम में। आगे है, अकबर ने बंगाल तथा बिहार को मुगल साम्राज्य में कब मिलाया? तो अकबर ने बंगाल तथा बिहार को मुगल साम्राज्य में 1576 में मिलवाया। कब मिलवाया था? 1576 में। आज की वीडियो में 200 तक ही रखते हैं। 200 में भी आपको 400 के जितने क्वेश्चंस मिले होंगे, क्योंकि हर एक ऑप्शंस को हमने अच्छे से और डिटेल में पढ़ा है। तो इस वीडियो को अगर आप देख नहीं रहे हैं और अगर बस चला के छोड़ देते हैं, बस ईयरफोन लगा के सुनते भी हैं, तो आपको याद हो जाएगा, क्योंकि ये फैक्चुअल क्वेश्चंस है। तो उसको आप वैसे भी कर सकते हैं, या 1.5 की स्पीड में भी आप इसको सुन सकते हैं। तो जैसा आपको ठीक लगे और बार बार देखेंगे तो ये याद हो जाएगा। एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।